टूटे हुए सपने की सुने कौन सिसकी, अंतर को चीर व्यथा पलकों पर ठिठकी, हार नहीं मानूंगा रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूँ, गीत नया गाता हूँ। Let's go. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life and भाई तू लीडर है, I won't look back तूने ही ever again. इनको हैंडल करना है। वो तू कमांडर है, तू सीईओ है अपनी पूरी टीम का। तेरे कहने से मैं ये कर रहा हूँ, जो करेगा ना वो सबको मान्य होगा कि तू सीईओ है अभी। I'm never second guessing, I just do what I was destined, cause I feel I got the blessing, persistence and obsession, that's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am, I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. You can't stop what's moving, you can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. नींद अच्छे से आई है? यस सर, पक्का? यस सर। कोई दुख तकलीफ, आज कोई प्रॉब्लम किसी को, पक्का श्योर है ना? ठीक है, आज हम लोग मूव करेंगे यहाँ से देवप्रयाग के लिए, ठीक है ना? और जो आपको जो इंस्ट्रक्टर जो आपको इंस्ट्रक्शन देंगे, आपने वो सारे के सारे फॉलो करने हैं, ठीक है ना? आज के जो है आपके जो गाइड, जो लीडर जो है यहाँ पे, वो आपके विजय है। Take off the cast, I wanna feel like I'm a new person, I wanna have clear vision and purpose, and I feel like the patient lasts, if you can move on and past the things that make you feel bad, and you can change in your brain, I'm certain, I've done it before and man I'm not perfect. I'm changing who I am, I'm making a new plan, देखो कहीं ना कहीं मिलते रहता है, तो आप लोग भी कहीं ना कहीं मिलते रहेंगे हमारे साथ। बाय। मिलेंगे और कंप्लीट हो चुके हैं, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा था? मजे लिया यार, माइंड सेट बंदे हमेशा कोई भी काम करते हो एंजॉय से करते हो, उसमें एंजॉय लेते हैं, कितना टफ एक दूसरे के ईयर को पढ़ गया और एंजॉय लेते हैं उस चीज़ को। और जो नए स्टूडेंट आते हैं उनको यही समझाते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए कितना एक टफ टाइम है, यदि आपका माइंड सेट है तो उसको आप इजीली कर सकते हो। मैं भी वही चाहूँगा कि अगर ऐसे लोग जो कुछ करने की हिम्मत रखते हैं उनको मैं जोड़ने की कोशिश करूँगा, तो इस चीज़ में मैं आपका बहुत चाहता हूँ सर। हमारी तरफ से जितना भी पॉसिबल हुआ हम तैयार है मेरे भाई। हम जिंदगी भर किसी लोग लेवल पर्सन के लिए तो और यूथ के लिए तो ग्लोबल यूथ और पीपल विद डिसेबिलिटी के लिए खड़ा किया है कि चेंज हो जाए, इनके माइंड सेट चेंज हो जाए। तो ये लाइफ टाइम याद रहेगा सर कि बिल्कुल दोस्त, कोई भी काम टीम वर्क से बहुत ईजी हो जाता है, अकेले में लोड ज़्यादा रहता है तो शेयर करके उसको आराम से डिवाइड करके प्रॉपरली आसान तरीके से कर सकते हैं, अच्छी सक्सेस पा सकते हैं। हमने टीम वर्क करने उसमें हमें साथ रहेंगे, उम्मीद करता हूँ। जय हिंद।